हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ शहबाज अली और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि रेसिप्रोकेटिंग प्रेशर कंप्रेशर क्या होता है। ये है दो पिस्टन वाला कंप्रेशर है। इसको पॉजिटिव डिस्प्लेसिंग कंप्रेशर में आता है। ये क्या करता है, ये डिलीवर करता है गैसेस को एक हाई प्रेशर में। जो प्रेशर होता है इसका अप टू 5000 तक जा सकता है, 5000 PSIG तक। ये क्या करता है, कंप्रेस करता है हवा को, उसका वॉल्यूम को डिक्रीज़ करने के लिए और उसका डेंसिटी को इंक्रीज़ करने के लिए। अगर आपको चैनल अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपडेट पाने के लिए। थैंक यू।